हेलो दोस्तों, मैं संजय मोबाइल टेक्निकल एंड फन। आज आपको 10 के स्पीकर जिसका जैक पावर जो चार्जिंग करते हैं वो ख़राब हो गया है, उसको आप रिप्लेस करके दिखाऊंगा। ये देख सकते हैं आप, ब्लूटूथ स्पीकर है, ये टूट गया है। ठीक है, वीडियो को पूरा देखिएगा। ये देखिए दोस्तों, ये जैक टूट गया है जो चार्जिंग करते हैं। ये सारे पोर्टल आपको दिख रहा होगा। खुल गया है दोस्तों। देखिए, ये टूट चुका है। ये देखिए दोस्त, ये पॉइंट होता है जैक का जो कि टूट चुका है। अभी इसको बनाते हैं और आपको दिखाते हैं। ये उसकी चार्जिंग सॉकेट है जो टूट गई है, इसको रिप्लेस करेंगे। इसका प्लस जो है यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, ये देखिए, ये यहाँ पे इसका प्लस पॉइंट है, माइनस यहाँ से ओपन हो गया है। देख पा रहे होंगे आप, माइनस यहाँ काला काला दिख रहा है, ओपन हो गया है। तो ये प्लस वाले को यहाँ ले लेते हैं, तो माइनस वाले को यहाँ दे देंगे ग्राउंड। वेट करिए, लगा के दिखाता हूँ आपको। तो दोस्तों, ये बन चुका है, चार्जिंग सॉकेट डल गई है इसके अंदर। अब देखते हैं चार्ज लगा के। ये देखिए दोस्तों, ये चार्ज होने लगा। ये लाइट जल रही है इसकी। ठीक है, ये चार्जिंग सॉकेट देखिए दोस्तों, ये निकाल रहे हैं। ये निकाला, इसकी लाइट बंद हो गई। ये लगाया, लाइट जल गई। ठीक है दोस्तों, ये ओके हो गया है। अब इसको फिट करते हैं, फिर आपको दिखाते हैं। दोस्तों, ये फिट कर रहे हैं अपन। दोस्तों देखिए, ये चार्जिंग पे लगा रहे हैं। फाइनली आप चेक कर पाएंगे। ये देखिए, चार्ज हो रहा है। ये लाल वाली बत्ती जल रही है। ये हो गया है ओके। देख पा रहे होंगे दोस्तों। धन्यवाद दोस्तों वीडियो देखने के लिए। ये फिट कर दिया है।